अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है। आपका नाम? अब्दुल रहीम। अब्दुल रहीम। सर कौन सी नस्ल की बकरियां कुछ बताएंगे हमें? गुलाबी नस्ल के बकरी है। गुलाबी नस्ल की बकरियां। जी जी। सर ये शौक के बारे में बताइए, कितने टाइम से आपने रखी हुई हैं? सर ये तकरीबन 1.5 साल हो गए मेरे को। 1.5 साल हो गया जी, आपको? अच्छा, तो कितनी गोट्स हैं टोटल आपके पास? सर 20 हैं, छोटे बड़े। छोटी बड़ी 20 हैं। जी। सर इनकी क्या क्वांटिटी है आपके पास और क्या इनकी मार्केट प्राइस है, कुछ हमें आगाह करेंगे इससे? सर इन मुख्तलिफ रेट्स हैं। अभी मेरे पास तो तकरीबन जो है 5 से 10 लाख की बकरियां हैं। 5 से 10 लाख वाली जी, भी हैं आपके पास? जी जी। सर कोई ख़ास वजह है इनकी मार्केट प्राइस बढ़ने की कि इतनी ज़्यादा मार्केट प्राइस इसकी किस तरह हुई है, या कोई ऐसा ख़ास इसका रीज़न बताएंगे सर क्यों बस इसकी शौक की बात है। अच्छा जी जी, बस शौक की वजह से कीमत है। वैसे तो बकरी की कीमत सर 20,000 है। अच्छा बाकी शौक का कीमत होता है। अच्छा। जी जी। तो इसमें शौक किस तरह काउंट होता है, आप हमें थोड़ा बताएंगे? सर शौक में वजन का गली होता है। गली होता है जी, सर? गली, नाक, कान। अच्छा, किस तरह होता है, थोड़ा हमें ब्रीफ करिएगा। सर अभी ये बच्चा देखो ना, अभी इसका चेहरा देखो। ये सर इसके गली है, कान इसके बहुत लंबे हैं। ठीक है। जी जी। इसकी गली है, जैसे ये झालर जिसको आप बोल रहे जी हैं। जी जी। ठीक है, और उसमें क्या खासियत है? और इसके कान बड़े हैं। कान बड़े हैं इसके? जी। ठीक है, और इसमें क्या खासियत है? और इसका चेहरा गोल है। इसमें सर कोई कमी नहीं है। अच्छा, इसमें कमी जी नहीं जी, है। बिल्कुल ये सर मेल है फीमेल है? मेल है। मेल है। जी। थोड़ा सा इसको चला के दिखाइए। थोड़ा सा इस साइड यूँ घुमाइए। और सर आपके पास जो ब्रीडर है वो हमें दिखाएंगे आप? जी जी। दिखाइए थोड़ा सा ब्रीडर आपका देखें। ये सर बकरा। थोड़ा सा इसको चलाइए इधर। और सर आपके पास जैसे अच्छी से अच्छी गोट कौन सी होगी, आप हमें दिखाना चाहेंगे? आपके पास जो अच्छी से अच्छी गोट होगी आपके हर्ड में। जी जी। ये वाली गोट है? जी जी। सर इसकी क्या एज होगी? ये भी है 4.5 माह का। 4.5 माह की है? जी जी। इसका नाम वगैरह आपने कुछ रखा है? इसका नाम है सिंध सिंगार। सिंध सिंगार। जी। थोड़ा इसको चलाइए सर, बाहर ले आइए। इसकी उम्र है 4.5 माह। जी इसका नाम है सिंध सिंगार। जी। इसको थोड़ा सा सर यूं घुमाइए, छोड़िए। ये सर आप ही की गोट्स में हुई थी या आपने परचेज की थी? तो ये मेरे अपने बकरे की है, अपनी लेकिन गोट्स मैं लेकर आया बाहर से। अच्छा। जी। इसकी सर अभी अंदाज़न मार्केट प्राइस क्या होगी? ये भी 10 लाख की है। 10 लाख की है? जी। अच्छा सर, इसमें क्या पॉइंट्स हैं जो ये 10 लाख रुपए की है? इसके कुछ कान बताएंगे? लंबे हैं, सींग अच्छे हैं। इसके कान लंबे हैं और इसके सींग अच्छे हैं। सींग अच्छे हैं जी, और और कद बड़ा है इसका। अच्छा, हाइट अच्छी है इसकी। ठीक ठीक ठीक। अच्छा सर, आप कोई और मैसेज देना चाहेंगे जो गोट्स के शौकीन हैं, या जो दोस्त बाहर से आपकी वीडियो देख रहे हैं, जैसे इंडिया से, बांग्लादेश से, ईरान से, यूके से, रशिया, स्लोवेकिया या आयरलैंड वगैरह इन कंट्रीज़ से जो लोग देख रहे हैं आपकी, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? सर हम शौकीनों को ये मैसेज देना चाहते हैं कि मार्केट वगैरह से बकरियां ना लें। अगर शौक करना कोई भी चाहता है जी जी। तो किसी शौकीन से ले लें। अच्छा। हाँ, मार्केट में जो फाल्ट वाली चीज़ आता है, जी जी। शौकीन से अच्छा चीज़ मिलेगा उनको। अच्छा। जी जी। और प्राइस भी शौकीन के पास सही मिलती है या मार्केट प्राइस सही मिलती है? प्राइस तो सर शौकीन के पास ज़्यादा होता है, अच्छा अच्छा। मगर ये है कि चीज़ गारंटी वाला मिलेगा। चीज़ गारंटी वाली हाँ, होगी। मार्केट में फाल्ट वाला चीज़ आता है, इनमें कोई फाल्ट होता है तो वो हम मार्केट में बेचते हैं, मंडी में लेके अच्छा जाकर बेचते हैं। अच्छा। सर ये गोट्स आपकी जो हैं ये बाहर गई हैं पाकिस्तान से, आउट ऑफ पाकिस्तान ये गई हैं या नहीं? नहीं सर, हमने पाकिस्तान में बेचे हैं। पाकिस्तान में गई, पाकिस्तान से बाहर नहीं गई हैं? नहीं, अभी नहीं गए। तो इसका कोई वो नहीं है? क्योंकि काफ़ी लोग दोस्त हमारे इंडिया से हैं या बांग्लादेश से हैं, ईरान से हैं या सऊदी अरब से हैं या दुबई से हैं, उनकी काफ़ी यही रिक्वेस्ट होती है कि अगर ये कोई ऐसा वे नहीं निकला है या कोई आपका ऐसा बंदा नहीं है जो इनको बाहर प्रोवाइड करता हो ये फैसिलिटी, ताकि आउट ऑफ पाकिस्तान भी जाती हों, ऐसा कोई इसमें ज़रिया नहीं बना है अभी तक? नहीं नहीं सर।
अच्छा जी। सर, गवर्नमेंट आपको कोई सपोर्ट करती है इस चीज़ में या फार्म बनाने में? जैसे आपने शेड वगैरह बनाया हो या इसका फूड खुराक वगैरह देने में या दवाइयाँ देने में कोई आपको सपोर्ट करती है गवर्नमेंट आपकी? नहीं नहीं सर, हम खुद करते हैं सब कुछ। गवर्नमेंट कोई सपोर्ट नहीं करती नहीं। आपको? बिल्कुल भी नहीं करती? बिल्कुल भी नहीं करती। अच्छा, कोई ऐसे गवर्नमेंट का एम्प्लॉय आया नहीं आपके पास या फार्म का विज़िट नहीं किया है या कोई ब्रीडिंग के हवाले से या कोई इस पे ब्रीडिंग बढ़ाने के हवाले से कोई प्रोजेक्ट के हवाले से कोई डिस्कशन नहीं हुआ आपसे? नहीं, नहीं। गवर्नमेंट आपको कोई बिल्कुल भी इंटरफेरेंस नहीं हुआ है? जी जी। चलें, उम्मीद करते हैं आप अपनी मदद आप ही ये शौक़ बरकरार रखें और इन गोट्स का जिस तरह आपने सेटअप बनाया हुआ है, ये सेटअप आपका कायम व दायम रहे। अच्छा सर, ये गुलाबी गोट्स जो हैं बच्चे कितने देती हैं अमूमन? ये देते हैं सर, एक भी देते हैं, 3 भी देते हैं, 4 भी कोई कोई देता है। अच्छा, जी जी। एक भी देती हैं, 2 भी देती हैं, 3 भी देती हैं? जी जी। अच्छा, 4 बच्चे भी आपके पास हुए हैं या आपने सिर्फ सुनाई बात बता रहे और हैं? मेरे पास नहीं है हुए, लेकिन मेरे दोस्तों के पास हुए, मैंने देखा है। अच्छा, 4 बच्चे भी देती जी, हैं जी, गुलाबी गोट्स? मेरे पास 3 बच्चे दिए हैं। अच्छा, आपके पास 3 बच्चे दिए हैं। वो आपके पास बकरी मौजूद है अभी? जी जी सर। दिखा सकते हैं आपने जिसने 3 बच्चे दिए? इस बकरी ने पिछले टाइम 3 बच्चे दिए थे, अगली मरतबा। कौन सी बकरी ने? इस बकरी ने? जी जी। इस मरतबा 2 दिए। अच्छा, इस मरतबा 2 दिए, लास्ट टाइम इन्होंने 3 बच्चे दिए थे। माशाल्लाह। चलें, उम्मीद करते हैं हमारे व्यूअर्स को आपकी गोट्स पसंद आएंगी और जिस तरह ने आपने इनका फार्म का सेटअप बनाया हुआ है तो वो भी दोस्तों को पसंद आएगा। उम्मीद करता हूँ आपका कायम और दायम रहेगा फार्म और इसी तरह आपकी गोट्स बढ़ती रहेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल रहीम साहब। मेहरबानी।